तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप जो है कुछ इस प्रकार का मीम जो है कैसे डाउनलोड कर सकते हो। मीम साउंड जो कि कॉमेडी शॉर्ट वीडियो में लगाने के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट होता है। तो आप लोग ये ऐसा साउंड कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए, ताकि जब भी मैं ऐसा वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप जो है अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार पर क्लिक करना है। दोस्तों वीडियो छोटा है मगर बहुत वीडियो थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा भी स्किप कीजिएगा तो मिस्टेक हो सकता है। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च मारना है माई स्टोन, यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में ही आ गया माई स्टोन। इस पे आप लोग क्लिक कीजिएगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो अनेक प्रकार का जो है आपके पास यहाँ पे मीम आ गया है, जो कि कोई जो भी चीज़ जैसा भी आप लोगों को साउंड इफेक्ट चाहिए वैसा आप लोग, जैसे मीम वाला हो गया कोई सा भी, यहाँ पे फा वाला हो गया, जैसे कुछ इस प्रकार से बोलेगा फा वाला। तो देख सकते हो ऐसा ही। और इसको डाउनलोड कैसे किया जाता है, तो यहाँ पे नीचे नेम वाला है, इस पे आप लोग क्लिक कीजिएगा। नेम वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लिखा है डाउनलोड। यहाँ पे देख सकते हो डाउनलोड वाला आइकन है, इस पे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो डाउनलोड हो जाएगा। जो भी चाहिए जैसा भी चाहिए आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए, ताकि जब भी मैं ऐसा वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।